हेलो एवरीवन, मैंने एक छोटा सा बिज़नेस स्टार्ट किया है फ़ोटो फ्रिज मैग्नेट्स का। छोटी छोटी चीज़ें ही घर को स्पेशल बनाती हैं। और ये फ्रिज मैग्नेट्स सिर्फ डेकोरेशन ही नहीं होते, यादों का एक कलेक्शन भी है। हर मैग्नेट्स के साथ जुड़ी है एक कहानी, एक जगह और एक प्यारा सा मोमेंट। कभी ट्रैवल की यादें तो कभी किसी अपने का गिफ्ट। आपके फ्रिज पर भी लगे ये छोटे मैग्नेट्स रोज़ एक स्माइल दे जाते हैं। तो आप भी अपनी लाइफ के स्पेशल ब्यूटीफुल मोमेंट्स को फ्रिज मैग्नेट्स के थ्रू रोज़ याद कर सकते हैं। थैंक यू एवरीवन, बाय बाय।